दोस्तों ये है मारुति सुजुकी कंपनी की सुपर कैरी सीएनजी पर्टिकुलर पिकअप। आप चेक कर सकते हैं स्मॉल व्हीकल कैटेगरी के अंदर ये आता है। 25 वाला वेरिएंट है, अगर आपको वो लेना है तो आप वो भी ले सकते हैं। प्लस ये डेक वाला वेरिएंट आप चेक कर सकते हैं। इसकी जो चौड़ाई आप देख सकते हैं 4 फुट 9 इंच की चौड़ाई के साथ में आता है और जो लंबाई है 7 फीट 2 इंच के साथ में आपको देखने को मिल जाती है। और जो पेलोड कैपेसिटी है 625 किलो की पेलोड कैपेसिटी के साथ में ये आता है। उसके साथ साथ में दोस्तों सीएनजी वेरिएंट है तो इसमें फास्ट फिलिंग स्लो फिलिंग अगर आपको करवानी है तो दोनों ही फिलिंग के साथ में इसको ऑपरेशन आप कर सकते हैं। उसके अलावा इस पिकअप की पूरी जानकारी भरी वीडियो देखने के लिए ट्रक जंक्शन के यूट्यूब चैनल को जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।